ओके देन गाइस, लास्ट वीडियो में हमने बात की थी टर्बो फ्लटरिंग के बारे में, जिसकी वजह से कोई भी टर्बो चार्ज इंजन इतनी प्यारी आवाज निकाल पाता है। तो ये तो थी टर्बो चार्ज इंजन की तरफ से आने वाली सबसे प्यारी आवाज, लेकिन आज हम बात करेंगे इसका ठीक उल्टा यानी कि इस आवाज के बारे में। तो गाइस, अभी जो आपने आवाज सुनी उसका मेन कारण है एंटी लैग सिस्टम। अगर नहीं पता कि ये क्या चीज है तो हम बताएंगे। सो गाइस, इंजन के अंदर जितना बड़ा टर्बो चार्जर होगा उतना ही ज्यादा हमें टर्बो लैग देखने को मिलेगा, और इसी चीज को कंट्रोल करने के लिए इंजन के अंदर यूज होता है एंटी लैग सिस्टम। एंड ये चीज फ्यूल और एग्जॉस्ट गैस का यूज करके हाई टेम्परेचर के थ्रू बैंड पाइप के मोटे वाले हिस्से में एक बहुत ही बड़ा कंबसन करता है। एंड द रिजल्ट हमें ये वाली आवाज सुनने को मिलती है। अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक लाइक करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।